वीडियो को एंड तक जरूर देखना। क्या तुमने सोचा जब हम किसी को उबासी लेते हुए देखते हो तो हमको भी उबासी क्यों आ जाती है? ये रिश्ता हम दोनों का क्या कहलाता है भाई? तो देखो, पहले तो साइंटिस्टों ने बोला कि ये बड़ी सिंपल सी चीज है, हम इंसान बंदरों से बने। अब बंदरों में क्या होता है, बंदरों के अंदर एक स्पेशल टाइप के न्यूरॉन होते हैं, मिरर न्यूरॉन, जो कि बंदरों से नकल करवाते हैं। यही चीज सेम हमारे दिमागों में भी आ गई है। हमारे दिमागों के अंदर भी एक मिरर न्यूरॉन है जो कि हम लोगों से नकल कराते हैं। और ये चीज सिर्फ उबासी में काम नहीं करती। जब हम किसी को हंसता हुआ देखते हैं तो हम भी हंसने लग जाते हैं, और किसी को इमोशनल देखते हैं तो हम भी इमोशनल हो जाते हैं, और हम उबासी देखते हैं तो उबासी भी लेने लग जाते हैं। जाने अनजाने में हम इंसान एक दूसरे को कॉपी करते रहते हैं, लेकिन उबासी हमें दूसरे को देख के क्यों आती है, इसका आज तक पक्का कारण कोई नहीं मिला है। लेकिन एक बात तो है, इंसान पक्का नकलची है। मजेदार वीडियो देखने के लिए लाइक करें, सब्सक्राइब करें।